साथ जंगल में रहता था। उसकी माँ को तेज बुखार था। बच्चे को जल्द ही अपनी माँ के लिए दवा खरीद कर लाना था, लेकिन बंदर के पास पैसे नहीं थे। जेब बिल्कुल खाली थी। उसकी आंखों में बेबसी झलक रही थी। फिर भी वो अपनी माँ के लिए दवा लेने जाता है। डॉक्टर के पास गया और उसने उदास होकर डॉक्टर को सारी बात बता दी और अपनी माँ के लिए डॉक्टर से मदद मांगी। डॉक्टर ने बंदर की दशा देखी और उसका दिल पिघल गया। डॉक्टर ने बिना किसी हिचकिचाहट के बंदर को दवा दी और कहा, तुम्हारी माँ के लिए यह दवाई मुफ्त है, बस तुम अपनी माँ का अच्छे से ध्यान रखना। बंदर जल्दी से वापस अपनी माँ के पास जंगल जाने लगा। तभी अचानक रास्ते में जंगली जानवर बेचारे बंदर का रास्ता रोक लेते हैं। बेचारा बंदर रोने लगता है। उसे अपनी माँ के पास दवा लेकर जाना था, लेकिन अभी तक किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं की। ये बंदर